गाइस जैसे कि आप देख पा रहे होगे यही हमारा कूलिंग हेलमेट है। तो सबसे पहले मैं इसके बारे में बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले बात करता हूँ मैं इस वाले पार्ट की। 1 मिनट रुकिएगा, मैं बिल्कुल क्लियर आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले बात कर रहा हूँ मैं इस पार्ट की। ये एक हमारा स्विच है। अगर आप देख पा रहे हो स्विच का क्या काम होता है भाई, जब मैं इसको ऑन करूँगा तब ये काम करना शुरू करेगा। उसके बाद देखिए आप एक देख रहे हो, एक हीट सिंक है। इसको सप्लाई में 12 वोल्ट की ज़रूरत होती है। एक कूलिंग फैन भी है।